केंद्र सरकार की ओर से पारित किए गए कृषि कानूनों के विरोध में देश भर के किसानों ने अपना विरोध प्रदर्शन किया। तो वहीं कलेक्ट्रेट सर्कल पर सोमवार को किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। इस दौरान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा किसानों के बीच पहुंचे। डोटासरा ने कहा कि कांग्रेस पार्टी हमेशा किसानों के साथ रही है और आगे भी रहेगी। केंद्र को कृषि कानूनों को निरस्त करना चाहिए। डोटासरा ने कहा कि उन्हें केंद्र से उम्मीद तो नहीं है, लेकिन आशा है कि कृषि कानूनों में संशोधन हो जाए। जो किसान 10 महीने से बॉर्डर पे बैठे हैं और किसान के लिए जो 3 काले कानून केंद्र की सरकार लाई है, उसका किसान और कांग्रेस पार्टी विरोध करती है। आज भारत बंद था, कांग्रेस पार्टी हमेशा किसान के साथ खड़ी रही है। चाहे जब यूपीए सरकार ने भूमि अधिग्रहण कानून सर्वसम्मति से बनाया था और जब एनडीए सरकार आई थी तो उन्होंने बड़े बड़े उद्योगपतियों को किसान की ज़मीन देने के लिए जो कानून में संशोधन करने का निर्णय लिया था, उस वक्त भी किसान के साथ कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी जी खड़े रहे और हम जीते थे। आज भी किसान जीतेगा, किसान न झुकेगा न टूटेगा, किसान हमेशा जीतता यार जीतेगा। और मोदी सरकार को आखिर में वापिस आकर के या तो इन बिलों को लेना पड़ेगा वरना सत्ता से बाहर होना पड़ेगा। 7 महीने से आंदोलन कर रहे हैं सांजापुर टीकरी बॉर्डर सिंधु बॉर्डर पे, और लगभग 700 किसानों ने अपनी कुर्बानी दी है। अब भी किसान संघर्ष कर रहे हैं। आज हमने जयपुर बंद किया था, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम रहा, सभी व्यापारियों ने हमारा साथ दिया। जयपुर पहले लगभग 15 साल से पहली बार पूरा जयपुर बंद हुआ है, ये किसान आंदोलन बहुत ही सफल हुआ है। जय हिंद जय भारत। ऐसा है, इस किसान ने सदियों से संघर्ष किया है, आज़ादी के आंदोलन से लेके आज दिन तक ये संघर्ष कर रहा है। और जो मोदी जी की ये गलतफहमी है कि हम दो बड़े व्यापारियों के फायदे के लिए एक कृषि बिल लाके रहेंगे, तो ये कभी उनका है ना सपना पूरा नहीं हो पाएगा। इस देश का किसान ने कभी झुका है न झुकेगा, और इस किसान को कैसा भी इतिहास रचना पड़े लेकिन ये किसान पीछे नहीं हटेगा। पीछे इस मोदी सरकार और जो बिल लाने वाले हैं इनको ही पीछे हटना पड़ेगा। और ये किसान ने आज जो राजस्थान नहीं पूरे देश में जो जिस तरह से समर्थन दिया है और जिसके अंदर किसान के साथ साथ व्यापारी मजदूर